अस्सलाम वालेकुम। टिनाइटस एयर यानी कि कान की एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें आपके कान में रिंगिंग या बजिंग साउंड की मुसलसल या वक्फे वक्फे से आवाज़ आती रहती है। ये साउंड आपके एक या फिर दोनों कानों में हो सकती है, मगर ज़्यादातर ये साउंड किसी एक कान में महसूस होती रहती है। चलें पहले कुछ साउंड सुन लेते हैं जो आपके कान में टिनाइटस की कंडीशन में बजती रहती हैं। यकीनन ये साउंड सुन के आप समझ गए होंगे कि ये साउंड्स बहुत अनोइंग होती हैं और मुसलसल आने पर आपको स्ट्रेस में डाल सकती हैं, जिससे आपको सोने और काम करने की मुश्किल पेश आती है। टिनाइटस की कंडीशन बच्चों और बड़ों दोनों में हो सकती है। ऐसे बच्चे जिनके कान में ऐसी कोई साउंड बचपन से ही पैदा होती है, उनके लिए इस साउंड को डिस्क्राइब करना मुश्किल होता है और वो इस साउंड के होते हुए भी तकरीबन नॉर्मल ही फील करते हैं। चलें अब देखते हैं कि टिनाइटस की कंडीशन क्यों और कैसे डेवलप होती है। हमारे कान में मौजूद ऑडिटरी नर्व्स साउंड सिग्नल्स को ब्रेन की तरफ लेकर जाती हैं और फिर ब्रेन में मौजूद रीजन ऑडिटरी कॉर्टेक्स उन साउंड को प्रोसेस करता है, जिससे हम डिफरेंट फ्रीक्वेंसी की साउंड्स को सुन पाते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात कुछ वजूहात की वजह से हमारा एयर डैमेज हो जाता है, जिससे साउंड सिग्नल ठीक तरीके से ब्रेन तक नहीं पहुंच पाता, जिसके नतीजे में ऑडिटरी कॉर्टेक्स में मौजूद न्यूरॉन्स कुछ फ्रीक्वेंसीज को आइडेंटिफाई नहीं कर पाती और एबनॉर्मल सिग्नल्स देने लगती हैं, जो फिर बज़ या रिंगिंग साउंड की फॉर्म में ब्रेन को सुनाई देने लगती हैं। टिनाइटस की कॉज में ज़्यादातर कान में वैक्स की वजह से ब्लॉकेज होना, ज़्यादा ऊंचा म्यूज़िक सुनना या एक्सट्रीमली लाउड नॉइस वाले इन्वायरमेंट में रहना, कान या साइनसाइटिस इन्फेक्शन का होना या फिर कान में पानी का भर जाना वगैरह शामिल हैं। इसके अलावा ऑडिटरी नर्व्स किसी मेडिकेशन के साइड इफ़ेक्ट्स के तौर पर भी डैमेज हो सकती हैं। अगर ऑडिटरी नर्व्स डायरेक्टली डैमेज हो जाएं तो फिर ऐसे केसेस में टिनाइटस अक्सर हेयरिंग लॉस का बाइस बन सकता है। डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट। टिनाइटस को डिटेक्ट करने के लिए ऑडियोग्राम, सीटी स्कैन, एमआरआई या स्पाइनल टैप टेस्ट परफॉर्म किया जाता है। जब टिनाइटस की कंडीशन डिटेक्ट हो जाती है तो फिर कॉज की बेस पर उसकी ट्रीटमेंट की जाती है। जैसा कि अगर टिनाइटस एयरवैक्स जमा होने की वजह से अकर हो रही है तो कान की सफाई की जाती है। अगर टिनाइटस किसी मेडिकेशन के साइड इफ़ेक्ट से हो रही है तो उस मेडिकेशन को लेने से रोका जाता है। अगर ट्रीटमेंट पॉसिबल ना हो और पेशेंट की सुनने की सलाहियत कम हो चुकी हो तो ऐसे केसेस में कान में हेयरिंग डिवाइस लगाई जाती है। ये डिवाइस बाहर की नॉइज़ को कम करती है और आपको सुनने में हेल्प करती है। इसके अलावा अगर बजिंग साउंड बहुत तंग कर रही हो तो फिर वेरिएबल साउंड जनरेटर कान में लगाया जाता है। ये डिवाइस बजिंग साउंड को सॉफ्टर साउंड में कन्वर्ट करके आपको काम रहने में हेल्प करती है। इसके अलावा टिनाइटस के पेशेंट्स को टैबलेट साउंड जनरेशन के ज़रिए रात को प्लेजेंट साउंड्स भी सुनाई जाती हैं, जैसा कि हल्की बारिश की आवाज़, हवा में गिरते हुए पत्तों की आवाज़ या समंदर की लहरों की आवाज़ वगैरह। ये आवाज़ें दिमाग को काम फील करवाती हैं, जिससे अच्छी और सुकून की नींद आती है। इसके अलावा कोक्लिया इम्प्लांट और स्ट्रेस मेडिकेशन भी कुछ केसेस में प्रिस्क्राइब की जाती है। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।